Viewers, and you're watching Infinity Panda in Infinity Panda, and today I have an unsolved Rubik's cube. इसे मैं आज solve करने वाला हूँ, so please watch it. As fast as I can, I'm doing this. So ये हो जा इसे बोलना भी पड़ता है इस रूबिक्स क्यूब को। ये वॉइस कमांड वाला है। इसमें आपको क्विक चार्ज मिलेगा, 3GB रैम है। इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का फीचर भी मिलेगा सपनों में, और बाकी जो फीचर्स मैंने बोला वो कभी नहीं मिलेंगे। और बस ये घूमता है और दिमाग घुमाता है। इसमें और कोई फीचर वैसे खास नहीं है, तो वो जो और क्या करें। और मैं तो हूँ ही ऐसे ही। तो ये क्या बन गया, हाँ। तो इसके बाद हम इसको ऐसे घुमाएंगे, फिर आपका सर घुमाएंगे। और इसमें आपको 5.5 इंच 2.5D कर्व्ड ग्लास नहीं मिलेगा। और इसमें ये क्या हो गया, ये भी मामा बीच में कहेंगे, तो ये फास्ट देर नहीं होगा, बट हो तो गया। अरे मैं इसे ही फास्ट कर सकता हूँ एकदम बुलेट ट्रेन की तरह, बट कैमरा में नहीं कैप्चर होगा, इसलिए मैं फास्ट ज़्यादा नहीं कर रहा हूँ। आपका ख्याल रख रहा हूँ, वरना मैं ऐसा करता हूँ कि आपको दिखाई नहीं देगा, तो दिखाई नहीं देगा। और एक कैमरा भी इतना खास नहीं है कि कैप्चर कर पाए, नहीं तो मैं बहुत ज़ोर करता हूँ। मजाक कर रहा था। और कंप्लीट एंड सी मी नाउ। हाँ, सॉल्व हो गया। गुड न्यूज़। एंड नेक्स्ट टाइम आई विल सॉल्व इसका बाप, इसे कहते हैं मिरर क्यूब। एंड तब तक के लिए एन्जॉय एंड प्लीज़ बाय वन एंड भेजा फ्राई। वैसे ही कुछ सब्सक्राइब कर देना, शेयर, लाइक, बाय। तू क्लिक कला गुना तो केते भाई चल गोटे साउंड दवा। अच्छा हो केंदी Hi friends, I am Infinity Panda and you are watching Infinity Panda. So please subscribe my channel and you are watching Infinity Panda and I am your host, dost, friend, bhai, जो भी हो। Hi friends, I am Infinity Panda and you are watching Infinity